नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनूप मिश्रा। स्वागत है आपका यूनिक होम्योपैथिक टिप्स के इस ब्लॉग में। दोस्तों, आज हम जिस मेडिसिन पर चर्चा करने वाले हैं वो है व्हूपिंग कफ, या फिर किसी भी प्रकार की खांसी की वजह से आपको प्रॉब्लम हो रही है तो होम्योपैथिक में एक बहुत ही बेस्ट इफेक्टिव मेडिसिन मैं आपको बताऊंगा जिसका नाम है डसरा 30। डसरा 30 ये होम्योपैथिक की बहुत ही बेस्ट इफेक्टिव मेडिसिन है और ये आपके नज़दीकी होम्योपैथिक स्टोर पर आसानी से अवेलेबल हो जाती है। इसको आपको 5 बूंद सुबह दोपहर शाम कंटिन्यू यूज़ करना होता है। और इसके साथ साथ होम्योपैथिक में जो प्रिकॉशन के तौर पे चीज़ें बताई जाती हैं, इसमें चावल, ठंडा और खट्टा, इस चीज़ का आपको बेसिकली परहेज़ भी रखना है 1 हफ्ते। और इस दवा को 5 बूंद सुबह दोपहर शाम कंटिन्यू पीना है।